अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अली हसन और आप देख रहे हैं हसन अली टीवी। अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। ये यूपीएस है एनएस का। इसमें मसला ये है कि ये ऑन होके बंद हो जाता है। ये मैंने बैटरी से कनेक्ट किया हुआ यूपीएस को। अब मैं आपको ऑन करके दिखाता हूँ। ये देखें, ऑन के बंद हो रहा है। ये देखें, अब रिले की आवाज़ भी सुन सकते हैं। ये देखें, तो ये एनएस का यूपीएस है। मैं इसको खोल लेता हूँ और फिर मैं आपको दिखाता हूँ कि किस तरह इसको ठीक करते हैं। मैं इसको खोल लेता हूँ यूपीएस को। मैं यूपीएस को खोल लेता हूँ और फिर आगे देखते हैं। सबसे पहले 3205 चेक कर लेता हूँ मैं। बत्तीस 05 तो सही है। 3205 चेक कर लेता हूँ। अब मैं 740 चेक कर लेता हूँ कि कोई शॉर्ट तो नहीं है। ये देख सकते 740 एक शॉर्ट है। ये देख सकते हैं, ये भी शॉर्ट है। ये दो 740 शॉर्ट हैं। ये दो इसके 740 जो है शॉर्ट हैं, ये और ये। और 3878 भी चेक कर लेते हैं। ब्रिज भी चेक कर लेते हैं। तो 3878 ब्रिज वगैरह ये सारी सही है। ये दो मॉसफेट ट्रांजिस्टर जो है 740 ये शॉर्ट हो चुके हैं। ये दोनों 740 रिप्लेस कर लेता हूँ। मैं इसके 740 खोल के बाहर निकाल लेता हूँ जो शॉर्ट हो चुके हैं। मैंने 740 निकाल लिए हैं। अब मैं शक्कर से टाँके साफ़ कर लेता हूँ। ये न्यू 740 है जो मैं अभी इस बोर्ड में लगाने जा रहा हूँ। ये दूसरा न्यू 740 जो मैं अभी लगा रहा हूँ इस बोर्ड में। तो देखिए, मैंने ट्रांजिस्टर लगा लिए हैं 740। अभी हमें इनकी रजिस्टरें चेक करनी है। यहाँ 220 ओम्स की रजिस्टर होती है और 49.9 के की रजिस्टर होती है। तो ये चेक कर लेते हैं रजिस्टरें इसकी और उसके बाद आगे चलते हैं।
ये 220 ओम की रजिस्टर है और ये 49.9 के। इसी तरह आपने रजिस्टर चेक कर रही है, सारी चेक कर लें, बेहतर है। लेकिन अगर जो ट्रांजिस्टर शॉर्ट हुए थे उनकी चेक कर लें। तो ये वाली रजिस्टरें तो सही हैं। अब हम इसके ड्राइविंग बोर्ड जहाँ से आते हैं, ड्राइव कार्ड, उसको भी चेक कर लेते हैं कि इसमें कोई ट्रांसफर शॉर्ट या कोई रजिस्टर शॉर्ट तो नहीं हो गई है। आपने इसको अच्छी तरीके से चेक कर लेना है। ये देखें, ये 10K की रजिस्टर है। कम थोड़ी वैल्यू बताए तो कोई मसला नहीं है, लेकिन इसको ज़्यादा नहीं बताना चाहिए। ये 500 ओम की रजिस्टर है, ये 10K की। इसी तरह आपने सारे रजिस्टर चेक कर लेंगे। लगे हुए हैं 2F, ये 1P लगे हुए हैं। ट्रांजिस्टर NPN और PNP, इन दोनों को चेक कर लेते हैं, NPN और PNP ट्रांजिस्टरों को। आपने ये 2F नंबर के ट्रांजिस्टर हैं, इनको चेक कर लेना है अच्छे तरीके से। ये 3 डायोड लगे हुए हैं, इनको भी चेक कर लेना है। ये भी सही 1P ट्रांजिस्टर, ये भी चेक कर लेते हैं। इस तरफ वाले अक्सर 740 जब जलते हैं तो ये वाले ट्रांजिस्टर कोई ना कोई शॉर्ट होता है, अभी देख लेते हैं। रजिस्टरें और डायोड और ये 1P 2F ट्रांजिस्टर ज़रूर चेक करने हैं। जैसा कि मैंने ड्राइव कार्ड सारा चेक कर लिया है, इसके ट्रांजिस्टर 1P 2F और रजिस्टर वगैरह सारी सही हैं। अब मैं इसको फिट करके फिर आपको चला के दिखाता हूँ। मैं इसके कनेक्शन वगैरह कर लेता हूँ, बैटरी से कनेक्ट कर लेता हूँ। जैसा कि मैंने UPS को फिट कर लिया है, अब मैं आपको इसको ऑन करके दिखाता हूँ अब किस पोजीशन में है। मैंने तारें वगैरह लगा ली हैं, तो अब मैं इसको ऑन करके आपको दिखाता हूँ। ये देखें दोस्तों, ये UPS ऑन हो चुका है। 231 वोल्ट शो कर रहा है आउटपुट के। और अब मैं आपको इस पे लोड की तार ही लगाई हुई है मैंने ऑलरेडी। आप इसके वोल्ट वगैरह भी देख सकते हैं कि इसके वोल्ट वगैरह आ रहे हैं, 200 हर्ट्ज़ वगैरह पूरे हैं। मैं बल्ब आपको जला के इसके 100 वाट का दिखा सकता हूँ। ये देखिए। तो दोस्तों, ये थी आज की वीडियो। अगर ये मेरी वीडियो पसंद आई हो तो इसको लाइक कीजिए और मेरे चैनल सन टीवी को सब्सक्राइब कीजिए। कमेंट्स करना मत भूलिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।